नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पे। और आज हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही बेहतर वॉशिंग मशीन है जो काफ़ी अच्छा है। सैमसंग कंपनी की तरफ से बहुत ही अच्छा से आपका कपड़ा को धुल भी देगा और उसका केयर भी करेगा। कपड़ा अक्सर क्या होता है दोस्तों, हम वॉशिंग मशीन में कपड़ा धोते हैं तो कपड़ा फटने का डर होता है। अच्छा कपड़ा हमारा फटने का डर होता है और वो बहुत ही रूखा रूखा सा हो जाता है। तो हमने ये वीडियो को रिव्यू करने का यही मतलब है। टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है कि आप ऊपर से इसमें कपड़ा डाल सकते हैं। स्टाइलिश डिज़ाइन दिया है सैमसंग कंपनी वालों ने इसे, ये बहुत ही बेहतरीन बनाया है स्टाइलिश डिज़ाइन के साथ। ऊपर से मैजिक फिल्टर लगा हुआ है, इसमें वाटरफॉल है और एयर ट्रबो है दोस्तों। तो चलिए हम बात करते हैं इसके डिज़ाइन और लुक के ऊपर। डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, देखिए आप देख सकते हैं इसका एकदम बढ़िया फीचर्स वाला डिज़ाइन दिया है। ऊपर में एकदम स्टाइलिश डिज़ाइन है। ऊपर से इसमें क्या है कि ये फैंसी डिज़ाइन में है और आप ऊपर से इसमें कपड़ा डाल सकते हैं। राउंड एज है, आपका एकदम कोनर प्लेन कर दिया गया है कोनर को भी। और इसका जो डायमंड ड्रम है अंदर वो डैमेज फ्री वॉश करेगा आपका। कपड़ा क्या होता है कि वॉशिंग मशीन में डालने के बाद अच्छा कपड़ा घिस जाता है, फटने वाला हो जाता है, तो ये फटने नहीं देगा उसको। इसमें ऐसा फीचर्स लगा हुआ है और डायमंड ड्रम है ताकि आपका कपड़ा लगेगा कि आपने हाथ से धुलाया है। और इनोवेटिव एलईडी कंट्रोल पैनल है, इसमें पूरा बटन आपको इंडिकेट करेगा। एलईडी लगा हुआ है, डायमंड ड्रम का अलग से बटन है, सब चीज़ का अलग अलग बटन है। अक्सर क्या होता है लॉन्ड्री में हम देते हैं दोस्तों, तो कपड़ा में क्या होता है ये एक बबल्स सा जो रहता है कॉटन का टुकड़ा, वो टुकड़ा लॉन्ड्री वाले भी नहीं धो पाते हैं। तो अगर आप इसमें वो डालते हैं कपड़ा, और कपड़ा डालने के बाद इसमें से आप का वो जो पार्टिकल्स टाइप में होता है जो कपड़ा में चिपका होता है ये रुई टाइप में, तो वो भी आपका निकालने का फैसिलिटी अंदर है जो ये ऑटोमेटिक घिस लेगा, जो कि लॉन्ड्री भी नहीं छुटा पाता है। तो लॉन्ड्री से भी बेहतर आपको ये वॉशिंग क्वालिटी देगा आपके कपड़ों का। और ट्रैप लाइट इफेक्टिव नो मैटर द वॉशिंग लेवल, वॉशिंग लेवल पे आपका कोई भी इफेक्टिव नहीं होगा, ट्रैप नहीं होगा, एकदम बेहतर कपड़ा धुल के देगा। जैसे लगेगा कि आपने अपने हाथों से इसको घर में धोया है। और आप ये जो कॉटन सक कर लेगा, सक करने के बाद आप उसे निकाल कर फेंक सकते हैं। जो कॉटन देखिए आपके कपड़े में चिपक गया था रुई टाइप में, तो वो फिर से आप लगा सकते हैं, इसमें अलग सा दिया हुआ है। और उसके बाद आप जैसे कपड़ा धोएंगे इसमें, तो इसका जो पावरफुल वाटर स्प्रे फॉल है, तो वो क्या करेगा, कपड़ा को पहले अच्छा से उसको भिगोएगा, फुलोएगा, कपड़ा को पहले ठीक से फुला देगा और उसके बाद ये कपड़ा को धुलना स्टार्ट करेगा। परफेक्ट क्लीनिंग देगा, आपका कपड़ा एकदम धुलने के बाद लगेगा कि आपने नया कपड़ा एकदम कहीं से खरीद के लाया हुआ है। एकदम डिटर्जेंट के साथ ये मिक्स करके पहले तो कपड़ा को पानी से करेगा, फिर डिटर्जेंट के साथ अलग से मिक्स करके उसको धोएगा, बढ़िया से धोएगा। ऐसा धोएगा कि कपड़ा जो भी पुराना कपड़ा भी रहेगा वो आपका लगेगा कि आपने नया कपड़ा खरीद के लाया है। मानसून वाला भी है इसमें, मानसून टाइप का जो आप कपड़ा धुलते हैं, सारा अलग अलग क्वालिटी वाला कपड़ा आप धो सकते हैं। और ये क्या करता है, बाहर से हवा लेता है और स्पिन करोगे जब आप इसको कपड़ा को सुखाने के लिए, तो ये क्या करेगा, बाहर से इसमें हवा एंटर करने के लिए जगह है, वहां से हवा एंटर करेगा और जल्दी से जल्दी आपका कपड़ा को ड्राई करके देगा, धुल भी देगा और ड्राई भी करके देगा। और जो मॉइस्चर होता है, क्या होता है अक्सर वॉशिंग मशीन में हम कपड़ा धुलते हैं तो ड्राई होने के बाद भी उसमें हल्का सा मॉइस्चर रह जाता है, लेकिन वो मॉइस्चर भी ये सर्कुलर एयर टाइप का इसमें फीचर्स लगा हुआ है, उससे ये मॉइस्चर हट जाएगा। स्टाइलिश डिजाइन है, वाटरफॉल के लिए एकदम बेस्ट है। मैजिक फिल्टर लगा हुआ है, जो कॉटन आपके चिपक जाते हैं कपड़ों में वो भी हटा देगा और आपका कपड़ा भी एकदम फुल ड्राई करके देगा। बहुत बेहतर है। अगर आपको ये वॉशिंग मशीन खरीदना है दोस्तों, तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया, उस लिंक से जाके आप खरीद सकते हैं। देखिए आप इसमें बहुत ही अच्छा इको ट्रबो क्लीनिंग है, क्विक वॉश है। अगर आप चाहते हैं कि बहुत जल्दी कपड़ा धुल जाए तो टाइम सेट कर दें, आपका कपड़ा धुल जाएगा। मॉनसून के लिए अलग सा एयर ट्रबो लगा हुआ है, एलईडी डिस्प्ले लगा हुआ है, टॉप लोडिंग है, ऊपर से आप इसमें ये कर सकते हैं, कपड़ा डाल सकते हैं ऊपर से डालने वाला। और अगर दोस्तों ये अगर वॉशिंग मशीन अलग अलग डिज़ाइन में भी आता है, तो हमने कुछ डिज़ाइन का लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जाके खरीद सकते हैं, तो आपको अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा अमेजोन से। और ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर ले उस लिंक से। बहुत ही अच्छा ये वॉशिंग मशीन है जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ।